दोस्तों, कुछ दिन पहले इंडिया का जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो पाकिस्तान में गिर गया था और इसके लिए इंडिया को काफ़ी एडवांटेजेस भी मिला था। इसलिए इंडिया में काफ़ी बड़े बड़े यूट्यूबर्स ने ये बोले थे कि इंडिया ये जानबूझकर किया है, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि अभी रिसेंटली इंडिया ने उन 3 ऑफिसर्स को निकाल दिया है जो उस वक्त चार्ज में थे और एक एग्जाम्पल सेट किए हैं ताकि ऐसा एरर आगे से ना हो, वरना ऐसी छोटे गलती की वजह से इंडिया और पाकिस्तान के बीच फिर से एक वार छिड़ सकता था। आपको क्या लगता है, अगर ऐसा वार होता है तो कौन जीतेगा? कमेंट कीजिए।